ସେଇ ଦିନ ଥିଲା ଭାଦ୍ରବ ମାସର କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷର ଅଷ୍ଟମୀ ତିଥି। ସେତେବେଳକୁ ଆସୁରିକ ଶକ୍ତିର ପ୍ରଚଣ୍ଡତା, ମଣିଷ କଥା ଦୂରେ ଥାଉ, ଦେବତାମାନେ ମଧ୍ୟ ସନ୍ତ୍ରସ୍ତ। ସେତିକି ବେଳେ ସୃଷ୍ଟିକୁ ମା ଭଇ କହିବା ପାଇଁ ବୈକୁଣ୍ଠର ସୁଖ ନିଦ୍ରା ଛାଡ଼ି ବନ୍ଦିନୀ ଦେବକୀର ଗର୍ଭରେ ବିରାଜମାନ କରିଥିଲେ ସ୍ୱୟଂ ଭଗବାନ। ଏ ପବିତ୍ର ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀରେ ସେଦିନ ଭୂମିଷ୍ଠ ହୋଇଥିଲେ ସେ। ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀ ଦ୍ୱାପରର ପୁରୁଷୋତ୍ତମଙ୍କର ଜନ୍ମତିଥି। ସେଦିନ ବହୁ ଧର୍ମପ୍ରାଣ ସାରା ଦିନ ଉପବାସ କରିଥାନ୍ତି। ଅର୍ଦ୍ଧରାତ୍ର ସମୟରେ ପାଳିତ ହୁଏ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ଜନ୍ମୋତ୍ସବ। ଓଡ଼ିଆ ସଂସ୍କୃତିର ଗର୍ବ, ବାର ମାସରେ ତେର ପର୍ବ। ସେଇ ଓଡ଼ିଆ ସଂସ୍କୃତିକୁ ଘରେ ଘରେ ପୁରେ ପୁରେ ଲୋକମୁଖରେ ଉଜ୍ଜୀବିତ କରି ରଖିବା ପାଇଁ ପବିତ୍ର ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଛନ୍ତି। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀ ବ୍ରତ ବହି ଗୀତର କ୍ୟାସେଟ୍ କଣ୍ଠଦାନ କରିଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ସୁଚିତ୍ରା ମହାପାତ୍ର ଓ ସଙ୍ଗୀତା ମହାପାତ୍ର। ସଙ୍ଗୀତ ଡକ୍ଟର ସୁଚିତ୍ରା ମହାପାତ୍ର। କଳେ ବ୍ରହ୍ମାଦି ଦେବଗଣଙ୍କର ବିଷ୍ଣୁକୁ ସ୍ତବ। ନାରାୟଣଂ ନମସ୍କୃତ୍ୟ ନରଂ ଚୈବ ନରୋତ୍ତମଂ ଦେବୀଂ ସରସ୍ୱତୀଂ व्यासं ततो जया मुदीरयेत् मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपा तमहं वन्दे परमानन्द माधवम्। कल्पितरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतवासं युतं पीबता भगवतं रसामालयं मुहुरहे रसिका भुवि भावुका। বন্দই দেব লম্বোদর অসংকোশ বিনিকর পৃথুর জঠর সুন্দর গজবদন গণেশ্বর অনাদিনাথর নন্দন অমৃত পানি কুসুম ଦେହ ବହି
ଦେବଙ୍କୁ ଧରିବାର ଆସେ ରମିଲେ ବାଳକ ବିଶ୍ୱାସେ ପୁଣି ହିଁ କେତେ ଦିନେ ହରି ମିଳିଲେ ମଥୁରା ନଗରୀ ଜଗତ ଜନଙ୍କର ଗୁରୁ ଯାହା ମହିମା ମହାମେରୁ କିମ୍ବା ଅନୀତି ଆଚରିଲେ ସୋଦର ମଉଳା ମାଇଲେ ତାଙ୍କର ପରମାଣ ଯାହାଙ୍କ ନାମ ନାରାୟଣ ମନୁଷ୍ୟ ରୂପେ ହୋଇ ଜନ୍ମ କେତେ ବରଷ ଭୋଗ କର୍ମ ଯାଦବ ସଙ୍ଗରେ ବିହରି ଯେତେ ପଣତ୍ର ଭୋଗ କରି ଏ ଆଦି ଯେତେ କଚରିତ ଭୋମୁନି କହତ ସଚିତ ଦେଖ ମରଣ କାଳ ମୋର ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷେ ତେଜିଲି ଆହାର ହରିଚରିତ ସୁଧାବାରି ତୋର ବଚନ ପାନ କରି ଜଗତ ସଂହାରିଣୀ କ୍ଷୁଧା ସେ ମୋତେ ନ କରି ବାଧା ଶୁଣ ରାଜାର ସାଧୁ କଥା ସେହି ପଣ୍ଡିତ ସାମରଥା କୃଷ୍ଣ ଚରଣୀ ଦେଇଛି ତ କହନ୍ତି ଶୁଣ ଭାଗବତ ସାଧୁ ଚରିତ ତୋର ବୁଦ୍ଧି କୃଷ୍ଣ ଚରଣେ ଚିତ୍ତ ଖେଦି ଗୋବିନ୍ଦେ ତୋର ମନ ଯେତେ ମୁଁ କହି ପାରିବି କି ତୋତେ ଗୋବିନ୍ଦ ପ୍ରସଙ୍ଗ ବିଧାନ ହେଲେ ତାର ତିନି ଜଣ ଶ୍ରୋତା ବକତା ଯେ ପଚାରେ ଏ ତିନି ଜଣେ ଯାନ୍ତି ତରେ ତା ପାଦ ଗଙ୍ଗା ଜଳ ଯେନେ ତାର ସ୍ନାନ ପିଣ୍ଡ ଦାନେ ନାମ ମାତ୍ର କି ପାପ ନାଶ ତେଣୁ ମୋ ଚିତ୍ତ ପରକାଶ କହିବି କୃଷ୍ଣ ଲୀଳା ମାନ ରାଜନ ହୁଅ ସାବଧାନ ଅସୁର ବଡ ପାଦ ଭାରେ ଭୂମି କମ୍ପିଲା ଥର ହରେ ଭାରାରେ ଚଳି ନ ପାରଇ ଅଧରୁ ରୁଧିର ବହଇ ଦିନ କି ବିଚାରଇ ବସିକି ମୋର ଶରୀର ଆଶ୍ୱାସେ ଛାଡ଼ିବି ସଂସାର ଧାରଣ ବ୍ରହ୍ମାରେ ବସିବି ଶରଣ ମାୟା ସୁର ଭିରୂପ ହୋଇ କାନ୍ଦଇ ଚଉଦିଗ ଚାହିଁ ବିଧାତା ନିକଟେ ମିଳିଲା ନିଜ ବେଦନା ଜଣାଇଲା ବିଧାତା ଶୁଣି ତା ବିକଳ ସଙ୍ଗେ ଘେନିଲେ ଦେବ ବଳ ଶଙ୍କର ହୋଇ ସର୍ବ ଆଗେ ମିଳିଲେ କ୍ଷୀର ସିନ୍ଧୁ ଲାଗେ ଜଳ ଧିକୁଳେ ଦେବ ଗଣ ଡାକନ୍ତି ରଖ ନାରାୟଣ ଅନେକ ଧ୍ୟାନ ସ୍ତୁତି କଲେ ହରି ସନ୍ଦେଶ ନ ପାଇଲେ ଅନେକ ମତେ କରି ଧ୍ୟାନ ବ୍ରହ୍ମା ପାଇଲେ ମନେ ଛନ ଅନନ୍ତ ନ ଦେଖି ବିଧାତା ମନେ ପାଇଲେ ଗରୁ ଚିନ୍ତା ସମାଧି ବସିଲେ ତତ୍କ୍ଷଣ ଚିନ୍ତିଲେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଚରଣ ବ୍ରହ୍ମାର ଦେଖିଣ ବିକଳ କରୁଣା କଲେ ଆଦି ମୂଳ ନିଦ୍ରାର ବେଳେ ନରହରି ସ୍ୱପ୍ନେ କହିଲେ ମୁରାରେ ଶୁଣ ବଚନ ମୋର ଧାତା ମୁଁ ଯେ ଜଗତ ପିତା ମାତା ସକଳ ମୋହର ଭିଆଣ କେବଳ ଦେଲି ପରମାଣ ମୋର ବଚନ ଶିରେ ଧରି ତୁ ଅଛୁ ଜଗତ ଆବରି ବେଦ ବିଚାରେ ସୃଷ୍ଟି ପାଳୁ ମିଦିନି ଭାରେ କିମ୍ପା ଭାଳୁ ମୁଁ ତାହା ଜାଣଇ ଯେ ସର୍ବନାଶିବି ଅସୁରଙ୍କ ଗର୍ବ ଏବେ ସକଳ ଦେବେ ଯାଅ ମର୍ତ୍ୟ ମଣ୍ଡଳେ ଜାତ ହୁଅ ଯାଦବ ଆଦି ସପ୍ତବଂଶ କଂସରେ ହୋଇବ ବିଶ୍ୱାସ ଗୋପୀ ଗୋପାଳ ରୂପ ହୋଇ ଗୋପୀ ଜନ୍ମିବ ଦେହ ବହି ଜାତ ବସୁଦେବ ଘରେ ବଢ଼ିବି ଯାଇ ଗୋପପୁରେ ଷୋଳ ସହସ୍ର ଗୋପ ନାରୀ ରମିବି ବୃନ୍ଦାବନ ହେରି ଅନେକ ମାରିବି ଅସୁର ଖଣ୍ଡିବି ଅବନୀ
ଭାର ଏବେ ହ ଯାଉ ତୁ ସତ୍ୱର କହିବୁ ଦେବଙ୍କ ଆଗର ଶୀଘ୍ର ହୁଅନ୍ତୁ ମୂର୍ତ୍ତି ଜନ୍ମ କହି ହୋଇଲେ ଅନ୍ତର୍ଧ୍ୟାନ ସ୍ୱପନ ତେଜିବେ ଦବର କହିଲେ ଦେବଙ୍କ ଆଗର ଶୁଣି ସାନନ୍ଦ ଦେବ ଗଣେ ନମିଲେ ଧାତାର ଚରଣେ କହନ୍ତି ଶୁଣବେ ଦବର ଯାହା କହିଲେ ଚକ୍ରଧର ଅବନି ମଧ୍ୟ ଦେହ ଧରି ଗୋପେ ଯାଦବ ମତରେ କି କହିଲେ ଜଗନ୍ନାଥ ସେ କଥା କହ ପ୍ରଜାପତି ଶୁଣି ନିର୍ମଳ ହେଉ ମତେ ବ୍ରହ୍ମା ବୋଇଲେ ଦେବ ଶୁଣ ଯାହା କହିଲେ ନାରାୟଣ ଯାଦବ ବସୁଦେବ ଘରେ ଜନ୍ମିବେ ଦେବ କି ଉଦରେ ହରିର ପଳାଇ ଅନନ୍ତ ଆଗେ ହୋଇବେ ଗର୍ଭଗତ ମାୟାର ଯୋଗ ବଳେ ହରି ଦେବ କି ଗର୍ଭତା ହରି ରୋହିଣୀ ଗର୍ଭେ ତାହା ଥୋଇ ଦାସ ବସଣ ଭବ୍ରାହି ଆପଣେ ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ ଦେବ କି ଗର୍ଭେ ହେବେ ଜାତ ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଯଶୋଦାର ଭୋଳେ ଜାତ କରିବେ ଯୋଗ ବଳେ ହେମନ୍ତେ ତାରିବେ ସଂସାର ଦାସ ବଛଳ ଦାମୋଦର ଶୁଣିଣ ବିଧାତା ବଚନ ଦେବେ ଆନନ୍ଦ କରି ମନ ଚାହିଁଲେ ଧରଣୀ ବଦନ କହନ୍ତି ଧନ୍ୟ ତୋ ଜୀବନ ତୋର ଉପରେ ଚକ୍ରଧାରୀ ମନୁଷ୍ୟ ଦେହ ଅବତରି ନାଚିବେ ତୋର ଦୁଃଖ ରାଶି ଆମ୍ଭେ ଦେଖିବୁ ବ୍ରହ୍ମ ରାଶି ମହି ଆଶ୍ୱାସୀ ଦେବ ଗଣ ଚଳିଲେ ଯେ ଯାହା ଭୁବନ ଏବେ ହୋ ଶୁଣ ମହିପତି ଯେ ମନ୍ତ କଲେ ଲକ୍ଷ୍ମୀପତି ହରି ଚରଣେ ଦେଇଛି ତ କହି ବିପ୍ର ଜଗନ୍ନାଥ ଇତି ଶ୍ରୀମଦ୍ଭାଗବତେ ମହାପୁରାଣେ ପରମହଂସ୍ୟା ସଂହିତାୟଂ ବୈୟାସିକଂ ଦଶମସ୍କନ୍ଧେ ଦେବାକ୍ଷୀରାର୍ଣ୍ଣବଗମନେ କୃଷ୍ଣ ପ୍ରସନ୍ନେ ନାମ ପ୍ରଥମୋଧ୍ୟାୟ ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟ ଶ୍ରୀ ଶୁକ ଉବାଚ ବସୁଦେବ ସହ ଦେବକୀ ବିବାହ ପ୍ରଥମ ପୁତ୍ର ନାଶ ଉଗ୍ରସେନ ସହ ବନ୍ଦୀ ନୋମୋଇ ନୃସିଂହ ଚରଣ କହିବି ବିଷ୍ଣୁର ପୁରାଣ ଶୁକ କହନ୍ତି ଶୁଣ ରାୟ ମର୍ତ୍ତି ଜନ୍ମିଲେ ଦେବତାଏ ଭୋଜବଂଶରେ ଉତ୍ତପନ୍ନ ପ୍ରତାପୀ ରାଜା ସୁରସେନ ପୂର୍ବେ ମଥୁରା ପୁରେ ଥିଲା ଅନେକ ନୃପତି ଜିଣିଲା ତେଣୁ କଟକ ମଧୁପୁରୀ ଜହି ବିଜୟ ନରହରି ସେ ରାଜା ଗୋବିନ୍ଦର ଭକ୍ତ ତାହାର ଉଗ୍ରସେନ ସୁତ ଦେବକ ନାମେ ତାର ଭ୍ରାତ ତାହାର ଦେବ କି ଦୁହିତ ରୂପେ କମଳା ନୁହେ ସରି ସେ କନ୍ୟା ବସୁଦେବ ବରି ମାୟା ଭିଆଣ ପଦ୍ମନାଭ କରନ୍ତି ବିଭାର ଉତ୍ସବ ବିଭା କରନ୍ତି କନ୍ୟା ବର ଜ
যুবতী মঙ্গল বিভার জন বিভারি সে সেবক অনিক দিলা যৌথুক চতুর শত হস্তি দিলা কণ্ঠে লম্বাই রত্নমালা অঠর শত রথ যুতে অশ্বসে দিলা ওই ব্রতে বাজই বীর তুর নাদ কে কহু বিমার সম্পদ রথে বসাই কন্যা বর নগর হইলে বাহার কুসুম বর সন্তি ঘেনি মঙ্গল কলে বেদ ধ্বনি উগ্রসেনর কংস সুত দেখিল হইলা ওসত যাহাকু ভয়ে দেবে ডরে চলন্তে কম্পে বসুন্ধরী দিব্য সুবর্ণ রথে বসে রাজায় কংস কু প্রশংসি ভগিনী প্রায় বন্ধু পড়ে রথরে বসিলা পড়ে অশ্ব দৌড়ি ধরি করে রথ বাহই ধীরে ধীরে থোকায়ে দূর পথ গলা আকাশ শব্দ শুভিলা তা শুনি চাহিলা গগনে শব্দ শুভ অছি শুনি রে রে অসুর কংস শুণ ন জানু আপনা মরণ যা রথ বাহুতু সতে তোতে মারিবে তার সুতে অষ্টম গর্ভে অবতরে মহি রখিবে তোতে মারি শুনি অন্তরি ক্ষবচন রথরু ওলাই বহন বিকোশ করি কর বাণ ধইলা দেব কির চূড় বলই ভল ইয়া বিচার কুমারী কালো ইয়া কুমার মুড়ু মাইলে জীব সরি দেবঙ্ক সঙ্গে কিম্পা করি অধর চাপি রোষে চাহে কুম্পই দেব কির কায়ে কংসকু বসু দেব চাহি ভয় চিন্তই ভাবগ্রাহী কংসর ভোজ করে ধরি বলই রখ দণ্ডধারী তু অটু মহত পুরুষ সংসারে অছি তোর যশ ধার্মিক কহন্তি সংসারে দেবকে মারু কিম্পা করে বিভার কালে এড়ে কর্ম কেমন্তে সহি বটি ধর্ম দেহর সঙ্গে মৃত্যু জাত নাহি যে এহার তদন্ত বালক বৃদ্ধ যে তরুণ অবশ্য হইব মরণ দেহ বহিলে নিশ্চে মরি মরণ ছাড়ে কিম্পা ডরে এ জীব মরণ নিকটে বেগে চিন্তাই অন্য ঘটে এহার কলা কর্ম মান তেণে হুঁতি সাবধান কর্মর বস হুই জন্তু জন্ম মরণ কর্ম হেতু যোক যে কর
चरणी जे शनी संचर तृणी जीव जे कर्मे संचरण जन्म मरण हेतु जान निद्रा रे जे सने स्वपन देखिण पासरती जन देहरे थाए जेते करी देह छाड़िले तापसोरी करती पर लोक भोग पुणी ही रज बीर्ज जोग जन्मीण पास रही ताहा हे रूपे अनादिर माया एक पुरुष मुरारी सकल घटे छुंती पूरी सते जल घटे थोई चाहिले आकाश दिशोई पुणी ही कले एक गोटी तो ही आकाश थाए घोटी आकाश न होई भिन्न नाश हुअंती घटमान हेमंत आम्भर विवेक एहा जानती ज्ञानी लोक तुअटु महत पुरुष किंपा भौणी करुणस जीव मारंती आत्मा सुखे देह अंतरे पांति दुखे सन भौणी तोहर एहाकु बारे रक्षा कर सुख कहंती सुण राये असुर स्वभाव निर्दय धर्म वचन न शुणई विशेष ज्ञान तार नहीं नई वाक्य न शुणिला पुणी ही नसी भी बोइला देखि वसुदेव विचारे कांदिण सुम मुरारी पुणी विचारो अछि मने देवकी रखिबी केशने केशो एहार विकल लाभ दी रखिबी मूल किबा नहुणो मोर सुत कंस होइब प्राणे हत किबा नहिब मोर पुओ जानती प्रभु देवराय हेमंते मने विचारिला कंसर मुख को चाहिला कहि सुण वीर कंस छाड़ तु भगिनी र केश एहार पुत्र तोते मारी तोर नुह शिशु जेते प्रसव तोर निकटे देवी सर्व तुअटु पुरुष महत ए मोर तीन बार सत्य शुणतु दस दिग लोके एठारे अच्छा जे थके एक मोहर प्रमाण एथिकु साक्षी नारायण वसुदेवर कथा शुणी कंस जे मने मने गुणी विचारी मणिला विश्वास छाड़िला देव कीर केश आनंद होइबे निजने गले से जे जहा भुवने केते दिन तही गला देवकी गर्भ पूजिला बरस बरस के सुत होइला एक दुहित प्रथमे होइला त नए रूप शोभित काम प्राय सुत को देखि वासुदेव विकल चिंतई माधव ए सुत देवी मुके मन्ते सत्य जे करिछि जुकते देवकी मुख को चाहिला हा कृष्ण बोली डाक देला कोल रे घेनिला त नय होइला हर सविस्मय कंसर सभारे मिलिला बालक तले सुआइला देखि चकित सभा जने कंस विचारु अछि मने केत नहि मो बइरे अष्टम गर्भ मते मारी एहार जानिली मो सत्य नेउ एहार निज सुत हसि वसुदेव को चाहि कहि विश्वास कराइ केबि जानिली तोर सत्य निय तोहर निज सुत शुणि वसुदेव चकिते हंस को न जाई परते क्षण रही विचार करी पुणी को मर कोले धरी बाटरे करई विचार दुष्ट दानव दुराचार केबि नेबि मो बाहुडाए पुणी मारिब कंस ने देव कि कष्ट हेब बड़ किस करिबि मुही मुड़ हरि भियाण कले जहा अवश्य भुंजी भई ताहा हेमंते दुख सुखे जाई देव कि निकटे मिलई सुत को देला तार कोले कांदई माया मोह भोले पुत्र को पाइण देव के आनंद के पारी बोले के रजनी होइला प्रवेश मिलिला अंतपुरे कंस शीतल मण ही सरिला सुखे पलंके बीजे कला
तक्षणि मिलिले नारद आनन्दे कले वीणा वाद्य दक्षिण तेजिला शयन प्रणाम कला कवहन निज आसनि बसाइला विश्वासे चरण चापिला भक्ति दक्षिण से नारद कहन्ति शोक गद गद शुण असुर चूड़ामणि तोर मरण मुहि जानि तो दुख देखि मु बिकल देख नयन बहे जल शुण दानव चूड़ामणि तोर मरण तथ्य वाणी भूमिर दक्षिण बिकल गुहारि कले देव बल ब्रह्मांक तुले शुण पाणी क्षीर समुद्रे स्तुति भणी ब्रह्मांको कहिले अनंत मनुष्य होइबे मुजात मारिबे सकल असुर नासिबे अवनीर भार हेमंत कूट कथा मान भियाण कले देवगण देवकी अष्टम गर्भर निश्चय मरण तोहर ब्रह्मार वचने मुरारे माया मनुष्य रूप धरे तोते मारिबे से अनंत तु किंपा होइलु निश्चिंत देवे ओ पूजी छंति अंशे गोपन घरे भोज वंशे नंद जशोदा आदि जेते कहिबे केते केते देव की आदि वसुदेव ए आदि जेते खजा दव तोर सेवक जेते लोक देवता माने एठे देख एहा तु न करु विचार निकटे मरे असुर कंस को कराई ओ बाच नारद गले शून्य बाट दुखी रजनी पुहाइला निज सभारे विजे कला असुर दल घिनी संगे धाइला पवन बेगे देवकी निकटे मिलिला कोपे अधर कामुड़िला तुषान भगिनी मोहर मोर मरणे तो विचार मुहे जानिबी के मन्ते भिणोई बोली गली प्रते मन्त बोली कोप भरे बाणु त धरि बेनी करे बेनी चरण करे धरि भुलाई अंतराण करे कोपे अनेक गाली देला शिला उपरे कोचाड़िला देवकी वसुदेव आणि बंधन कला पाद पाणी माड़ मराई महारोषे पाद भरिला लौह पासे धन संपद कला जुर आणि भरिला बंदी घर सात कबाट महाबल लौह किणी अनर्गल प्रहरी सते क जगाई कहई रोष भर होई देवकी जेबे प्रसविब मोहर आगे मोर बोल न करिब सेही मोहर शत्रु हेब निज पिता को अणाइला अनेक माड़ मराइला सांखोली देला बंदी घरे अनेक जादव संगरे असुर शोभा बेल कंस मारई आपणार वंश कोप संहारी निज पुरे असुर पशिला भितरे कंस जानई जोग बणे मुजात दान बर कोणे अनेक बार मोते मारे मोक्ष न देले नर हरे एबे मारिबे जेबे हस्ते सौभाग्य के करिब अंते हे मन्ते मने विचारिला जदुंक संगे बाद कला शुण सुजनी कृष्ण गीत गोविंद पादे दे चित पंडिते न घेनि दोष कृष्ण चरित सुधारस कहइ विप्र जगन्नाथ हरि चरणे दे चित इति श्रीमद्भागवते महापुराणे परमहंस्या संहितायां वैयासिक्यां दशमस्कन्धे देवकी विवाहो नाम द्वितीयाध्याय। देवकीर षडपुत्र नाश बलरामंकर अंतर्हित रोहिणी गर्भे जन्म सुख कहती सुणर
पराय असुर कला महाभय दूत पिशिला चारि दिगे विश्वासी दानवक लगे कंसर घिनी मित्रपण आसि मिलिले जन जन चाणुर तृणा वर्त वीर मुस्तिक मल्ल संडासुर द्वाबिंद नामेण बानर प्रलम्ब बस्या बकासुर पुतन नामेण राक्षसी आसि मिलिला वीर केसी बेगे मिलिला बाणासुर सुर नार काजरा वीर एमते कहि विमो केते कंसर मित्र छन्ति जेते सकले बसाई आसने कहई कंस खेद मने शुण सकल वीर मणि मोहर कर्म फल वाणी नारद कहि गले मते जदुको न जीवो परते जेतेक मोहर विश्वास जदुंकु बेगे कर नाश शुणी असुरे पर जोली जे सने समुद्र उछुली जदुंकु देले कष्ट मान जहा कहिले भगवान जादवी असुरंक डरे पलाई गले देशांतरे केकुरु नगरे पशिले पांचाल देशरे मिलिले विदेह निषेध कोसले पशिले जीवन विकले जे अग्रे जाए न पारिले कंसर शरण पशिले एमते बरस पुरिला पुणी देवकी प्रसविला प्रहरी जणाइला जाई कंस धाइला रस बही देवकी निकटे मिलिला कोणु बालक घेनी गला बेनी चरण धरी करे पिटिला शिला रे एमंत बरस बरस छपुत्र कला कंस नाश के कहु देव कीर सख निशि दिवसे महादुख देखिण देव की विकल सदय हेले आदिमूल अनंत रूप धरि हरि देव की गर्भे विजे करी हे रूपे अनंत प्रकाश गर्भे होइला अष्ट मास देव की निज देह चाहि विकले निश्वास छाड़ई केते सहिबी गर्भ कष्ट विधाता करी हट गर्भे धरई दस मास कोले धरिबा नाही आस एमंत विचारी विकल नयन बहे अश्रुजल दास बस्थल भगवान जानी से देव किरामान दुर्गा को निकटे बसाई कहते प्रभु भावग्राही अम्बिका शुण मोतर बहन जाओ मर्त्यपुर मथुरा कंस बंदी घरे मिलिब प्रथम प्रहरे बंदी करिछि कंस राए एक संकुली बेनी पाए वसुदेवंकु जेते बेले धरि आणिला कंस बले ताहार पत्नी नंद घरे जाई लुचिला कंस डरे रोहिणी नामे विद्यमान ताहार गर्भ अछि शून्य देवकी देवी निद्रा बेले गर्भ हरिबु जोग बले रोहिणी गर्भे ताहा थोई मिलिबु नंद घरे जाई जन्मिबु जशोदा उदरे मु पुणि जीवि मंचपुरे देवकी गर्भ हे विजात तोते घिनीण जीवे तात तोते आणिबे मोते थोई ए कथा न जाणिबे केही हेमंत कंसर मरण हसी कहन्ति नारायण मंचे होइबु तुझे जत जगते होइबु विख्यात लोके करी
तोते पूजा अनेक देवे भोली भोजा भक्त कुहोई प्रसन्न अनेक देवे तोर नाम जया विजया भद्राकाली मंगल चंडी काकंकाली दुर्गा अंबिका नारायणी एकवारे नम भणी ग्राम ग्राम करी स्थान पूजते होई भूप्रसन्न अंत करीब के तोते अनेक नाम तो जगते पूजा करीबे सर्वजन राजा पराजा तपस्विन स्तुति पठन मंत्र ध्यान षोडश उपचार मन शुण वचन आदि माता फेड़ देवकी दूरवस्था देवकी गर्भ ताणीबु रोहिणी गर्भरे थोइबु ताहार नाम संकर्षण लोक रे होइब वरण बले नहिबे केही सम नाम होइब बलराम सुनी आनंद मना होइ मंचे चलिले महामाई हरिंक आज्ञा घेनी सिरे मिलिले मथुरा नगरे वसुदेवर बंदी घरे मिलिले प्रथम प्रहरे रात्रि देवकी निद्रा काले गर्भ हरिले जोग बले अनंत घेनी माया बेगे भरिले रोहिणीर गर्भे गर्भ संयोग देवी करी दिन कु दिन गर्भ भरी सिंह पूर्णमी दिन सार रोही निप्रसव कुमर धवल ज्योति रूप पुणी सिरे सुवित सप्त फेणी अपुआ घरे पुआजात आनंद होए नंद चित मोहर घरे पुत्र नहीं ये मोते कारण अटई जहा से दई बर निमित दुर्गा ही जही गर्भगत मिलिले नंद घरे जाई कृष्ण जन्म को बाट चाही देव के गर्भ जहू गला लोके कहिले भल हेला उत्तम कले नारायण देव के न पाऊ कसण ठोके बोलती भल हेला कंसर डरे पलाइला पड़ुए देव कि भीयण केवल कर्णे तान शुण एड़े मड़ी अच्छी कहीं केवल मुख तान चाही के कांदि हुंती विकल कहती रख आदि मूल देव कि लोक कसण जानी ले देव नारायण तेजिले जड़धिशयन मथुरा मिलिले वहन वसुदेवर देहे जाई पशी ज्योति रूप होई कृष्णर रूप जे प्रचंड जेने उदय मारतंड अमर गुरु लग्न बेले प्रभु कामिनी एक मेले जगत मंगल पुरुष देव कि गर्भरे प्रवेश उदय काले जेने शशी पूर्व दिगर परकाशी कृष्ण को करीण उदर देव कि दिशिला सुंदर अंधार बंदी घरे तेज जेने दिशिला ग्रह राज देव कि गर्भ बस कथा सुनी पाइला कंस व्यथा भये चकित छन छन मिलिला देव कि भुवन सातक बाट फेड़ाइला अंधार घर को चाहिला उदय होई निशा कर जेने नसोई तमो
चकित कंस मने भाली बोलई दिव्य ज्ञाने निश्चय होइला मरण एत अनादि नारायण गर्भे विजय कलासी मोर काल दंड फसी जीवन नासी भये मोर देवकी बड़ई सुंदर हे जेते गर्भ प्रसविला एवं तथारे न दिसिला कि बुद्धि करी बोई आज मारी न करी बोई काज हस्तरे अच्छी मो पाय छाड़िले न पाई बीतय देव की पकाई बीमारी गर्भ नसी भी पेट चिरी पुणी विचारू अच्छी मने ए कर्म करी बिके सने जीवन पाई एड़े पाप करी पाई भी मुनी ताप जीव मरणे सुख नहीं नरक पड़ी बिना जाई पापर मध्यरे प्रमाद स्त्री गर्भिणी शिशु बध ए तीन कर्म जे करती जीवन थाऊ से मरती जीवन छाड़ी बार बेले निंदित बोलती सकले लोकरे अपजस मले नरके परवेश हे मन्ते मने विचारिला खड़ग घेनी बाहुड़िला मिलिला निज पुरे जाई भाड़ई चहु दिग चही हरिंकी कला महा भये क्षण क्षण के कंपे काए आसन शयन भोजने स्नान विहार जल पाने गोड़ाई छंती जेने हरी कंपई महा भय करी वृक्ष कनन देश गिरी सर्वमणई नर हरी हेमंते रजनी होइला घोर अंधार प्रकाश ब्रह्मा शंकर मुनि मेले तेत्रिश कोटि देव बले मिलिले मथुरा नगरे देव कि देवी बंदी घरे प्रणाम कले जणे जणे श्री कृष्ण जननी चरणे गर्भ को चाहि गंगाधर स्तुति करती वेद बर बासव आदि दिगपति जे जहा मते कले स्तुति जय गोविंद दामोदर सत्य वचन स्वामी तोर आवरी अछुतिनी सत्य देह बनी परमार्थ सत्य ब्रह्मा को कलु जात सत्य स्वरूप तो अच्युत सत्य तु पाणु बसुन हरि तोर भियाण नर हरि तोहर संचिलार फल असुर मारी साधु पाल संसार मध्य देह वृक्षे बे तु मिलिलु प्रत्यक्षे वृक्षर जेते गुण मान शरीर तोहर भियाण एक वृक्षे बेनी फल चतुर रस तीनि मूल पंचशी कड़ी तले गंठी आत्मा एहार सड़ गोटी सात बकल देह जड़ी अष्टम डाली छंती बेढ़ी गंठी स्वभावे नव नेत्र विस्तारी नीति दस पत्र उपरे छंती बेनी पक्षी एवंत वृक्ष देह लक्षी मुनि कहंती राय सुण देह कहिबा वृक्ष गुण वृक्षर प्राय देह एक फल जोड़िए दुख सुख तामस रज सत्व गुण एहार मूलटि प्रमाण धर्म संपद काम मोक्ष एहार रसटि प्रत्यक्ष शबद रूप रस गंध पवन पांच मन छंद जन्म होइण देह बहि बाळुत रूप से बढ़ई करुण वृद्ध पुण मृत्यु एहार
आत्मा सोड़ हेतु चर्म सोणित मांस मेद हाड़ मज्जारे धातु छंद सपत बकल एहार मुनि कहंती ज्ञान सार भूजल अनल समीर नवम चक्षु नव द्वार दश इंद्रिय पत्र लेखि जीव परम हेमंत वृक्ष रूप हो भारानी बारी रख महे जगत तोर तहु जात सृष्टि पालन जगन्नाथ तोर मायारे मूर्ख जन आत्मा को देखती जे भिन्न पंडिते कहती जे एक मायारे दिशंती अनेक तुहि संसारे दुख नसे शरीर बहु नाना से साधु को दिशु तो निर्मल फल लोचने जिन्हे काल जे तोर पादे पद्मनाभ रखती आत्मज्ञानी भाव तोहर नाम नाव करी हेले तरती भव बारी भोनाथ कमल लोचन मायारे मोह प्राणी मन जे तोर नाम न भजंती माया पटले भोणा हंती तीर्थ सेवंती दान तपे करिलो बोलुथान्ति आपे करन्ति सिद्धंक उपाय भेदन्ति ब्रह्म लोक जाए तो पादे न करिया दर हृदय बहन्ति अहंकार तहु पड़न्ति देह घिनी जन्म हुअन्ति नाना जोनी जे तोर तहि मित्र फणे चित्त खटान्ति अनुक्षणे निर्भये भ्रमन्ति संसारे नृत्य करन्ति जमशिरे सत्य निर्मल गुण धरु भक्तंक पाई अवतरु तप समाधि जोग क्रिया वेदे कहन्ति मुनि जाहा तो आराधनु नाही आन तु पुरी अछु स्थूल शून्य तु जेबे नहिबु जगते अज्ञान नासिबु कि मन्ते जे तोते जे मन्ते दिशाए गुण प्रकाश देह बहि तोहर गुण कर्म मान के संख्या करो भगवान मन वचन ही न जानी केवल देह परिमाणी श्रवणे तोर नाम सुनी तो नामी हृदय तो पाद पूजार विधान जे होई थांती सावधान जन्म मरण तांक नाही हेमंत प्रभु भावग्राही तोहर पाद रज देई उश्वास कर नाथ महि स्वर्गे बसिब पद्मनाभ तही देखिब तोर पाद हे तोह देह बंतपण एबे जानिलु नारायण मनुष्य लीलार जे भाव स्वरूप न जानन्ति देव मत्स्य वराह नरसिंह कूर्म वामन तोर अंग तु राज ऋषिंकर वंशे जनम हेउ जोग अंशे तिनि भुवन दुख नासी आम्भंकु पाणु ब्रह्म राशि भवनी भारा एबे हरि भुनाथ शरण तुम्हरे हेमंत पाहिला रजनी देव की मुख चाही मणि तोर उदरे जगन्नाथ जगत रखिबे तो सुत कंसर भय छाड़ी आई जाहार नामे दुख नाही अरुण तेज प्रकाशिला देवंको चाट लागिला ब्रह्मा शंकर आदि करि देवे चलिले जे जापुरी पुराण कलि गीत रस कहई जगन्नाथ दास इति श्रीमद्भागवते महापुराणे परमहंस्या संहितायां वैयासिक्यां दशमस्कन्धे विष्णुजन्मकथने नाम तृतीयाध्याय चतुर्थ अध्याय श्री शुक उवाच श्रीकृष्ण जन्म कहंती शुक मुनि हसि हरिचरित परशंसि परीक्षित को जे चाहिले आनंदे लोचन बुझिले समाधि करी
जोग ध्याई कृष्ण प्रसन्न लेस पाई पुणी क्षण के चक्षु पेई हसी कहती राजा चाही सुण हे गोविंद जन्म जेने छाड़ब मते भ्रम सूर्यर तहु षड ऋतु प्रकाश हो जन हेतु ऋतु मध्य श्रेष्ठ बड़ संपूर्ण बर सार काल भाद्रव मास कृष्ण पक्ष सकल ग्रहे उच्च अष्टमी निशे अर्ध भागे रोहिणी नक्षत्र संयोगे सरासीरे निशा कर नक्षत्र ग्रहे बलियार गभीर नाद मेघ घोष प्रफुल्ल साधु मानस एही समय सुर राय आकाशे उत्सव कराए बाद्य नाद तोरा रंगे नचंती अपसरा देवे करंती पुष्प वृष्टि खंडिबे गोविंद दृष्टि इंद्र पवन कोहकारी बोलई जाओ मधुपुरी तोहर गंध गुण घिनी आनंदे बही बुमे दिनी कंसर बंदी घरे जाई बही बुमणय पुराई दिगे दिशंति परिमल बहिबु सुगंध शीतल पवन गला मधुपुरी बहे अमीय रस भरे निर्मल दिशिला गगन महिमंगल विद्यमान ग्राम पाटण पुर देश मंगल नादे गीत घोष नदी उछुलिले जले पक्षीक नाद वृक्ष डे स्तवक पुष्प बनी फुटी गंध प्रसार प्रकटे विप्री मंगल वेद नाद नलिखे पंथी समेध आनंद हेउ अछि महि कृष्ण जन्मी बे देह बही पीड़ई देव की उदर स्वामी की कह उत्तर भोनाथ चिंता नारायण के सहु गर्भ रखसण शुणी वसुदेव उठिला देव की कंकाल धरला आवरी गोविंद सुमरी भय चिंताई नरहरी आकाशे उदे निशा कर गोविंद उदर बाहर नील जीमूत हेम कांति बलय मणि झट कांति तीत बसन कटि सुहे रूप कोटि काम मुहे कटि मेखला सुना सुता हृदय पद कपोइता किरीटी कुंडल कंकण पादे नुपुर ऋण झुण दिशा शंख चक्र तेज मकत स्तंभ चतुर्भुज गदा कमल शंख चक्र धर अष्टरंग नेत्र श्रीवत्स चिह्न हृदय सोहे रत्न पादुका बेनी पाए अपूर्व रूप जोगेश्वर देवी मनवे अगोचर देवकी प्रसवीण सुत श्रमे होइला मुरुछित पछे जे वसुदेव थिला कृष्ण रूप को अनाइला धीरे चाहिला वसुदेव देखिल अनादि माधव क्षणे चाहिला स्थिर होई कृष्ण को देखि विचारई पुणी हरिले हरि ज्ञान चकिते विचारई मन ध्यान रे गंगा स्नान कला अयुते धेनु उच्छर्गिला हे पुत्र कंस नमाइले देवई अलंकार तुले हे पुत्र नमले मोहर पूजिबि प्रभुंक पयर चाहिला गोविंद बदन पुणी पाइला दिव्य ज्ञान भय कंपइता शरीर एत नादि चक्रधर मुछर मनुष्य धम किम्पाए होइला जनम कि बुद्ध
कंस को डर जे भय कृष्ण चरणी देई शिर सधीरे बोलोई उत्तर तेजे उज्ज्वल बंदी घर तिले हे नदी से अंधार पर अंजलि शिर देई स्तुति करई कृष्ण चाही कहई वसुदेव सोके तू किंपा जात नर लोके तोहर आदि अंत नाही प्रकृति तोते न जानई केवल सूक्ष्म रूपे शून्य मुनिक चित्त ज्ञान गम्य तोहर मायारे जगत तुझे होइलो देहवंत महत आदि पंचभूत सृष्टि करंती अथ जात हरंती अंत काले जीव नाही ताहांकर संभव बुद्धि लक्षण गुण घेनी तोते चिंतंती आत्मज्ञानी काही देखिबे देहवंत बाहर भीतरे अनंत जगत तोहठारु जात पालीण पुणी करु अंत जगत उपजिला काले अरुण हे ओ जोग बले पालिबा काले शुक्ल वर्ण संसारे बोलाउ तु धर्म संहार काले कृष्ण रूप तोर विहार मोह कल्प तु एबे मोर घरे जात अंशे होइलु देहवंत जानिले जेते कसुर नासी करिबो मोहि स्थिर तोहर जन्म मोह घरे सुनिल कंस कोप भरे छ पुत्र माइला मोहर तु कि न जानु चक्रधर प्रहरी माने जगी छंति सुनिबे बोली मने भीति कंस को कहिबे तुरीते से आसी मारी बटी तोते तोते ही तू ही रक्षा कर मुछार मनुष्य मातर हे मंत गड़ खाली सोई कंपई कृष्ण मुख चाही शीतल बहई पवन देव की पाइला चेतन चक्षु फेड़ी न चाही धीरे जिन्हे उदय निशा करे चाहिला पुत्र रवदन चकिते हुई छन छन अपूर्व कहुए अला जगते काही न देखिला एत पुरुषंख उत्तम किय बा प्रभु भगवान आनंद मूल ज्ञानमय देखि पाइला देवे भय विफले बेनि कर जोड़ी हा कृष्ण बोली पादे पड़ी चंचल मन करे स्थिर देव के कहई उत्तर बोनाथ निस्तरिली मुहि तोहर आदि अंत नाही मन वचने ही न पाई प्रसन्न हुआ नाथ तुहि ज्योति स्वरूप निरंजन पुण्य निर्मल दिव्य ज्ञान देवे गोचर नोहे जेहो अध्यात्म दिव्य महाबाहो प्रलय काले महिना से सकल लुचंती आकाशे मनर मूले पंच मन तोहर देहे हुंती लीन रवि शशांक नाही केहि तू मात्र रहु शेष होई निमिष आदि जेहो काल तोहर चक्षु अंतराल देखई प्राणी को निरत करई क्षणे क्षणे ग्रस्त शरण तोर पादे जेहो से मृत्यु पाई बटी काम बाहुड़ी जाए से निराशे से प्राणी रहे तोर पासे तू एबे रख हरि तोते कंस को न जाई परते मोर दरु तोर जात लोके करिबे काम सत तोर रूप न जानते केहि कंस को मोर डर होई सुनी कहंती नारायण भूमात सुण मो वचन जे ब्रह्म सृष्टि भी आईला तुम दुही की जत कला तार आदेश घेनी सिरे मिलिला गहन बनरे अनेक दुख तप करी जल पवन पत्र चरी ग्रीष्म बरसा शीत हिमे श्वास निरोधी महाश्रमे सते बरस वेद मते तपसधिल दृढ़ चिते निरति कल मोते ध्यान मु पणी होइलि प्रसन्न आनंद जाचिलि मो बर जाणई तुम्हार विचार मोर भक्ति हृदय भाणी बोइल तुम्हें दुई कही
ଶୁଣ ଚକ୍ରଧର ଆମର ହୋଇବୁ କୁମର ମୋହର ନାମ ଭାବଗ୍ରାହୀ ଜନ୍ମିଲି ନିଜ ଦେହ ବହି ପୁତ୍ର ଲାଳ ସେ ପାଣି ମୋତେ ପଶିବ ମୋର ଦେହନ୍ତେ ଦେବଙ୍କ ବଚନୀ ମୁଁ ଜାତ ଅସୁର କରିବି ନିପାତ ଏବେ କଥନେ ନାହିଁ ବେଳ ମୋତେ ଘେନିଣ ବେଗେ ଚଳ ନନ୍ଦର ଘରେ ମୋତେ ଥୋଇ କନ୍ୟାକୁ ଆଣ ପାଲଟାଇ ହେମନ୍ତ କହି ନର ହରି ନର ବାଳୁ ତରୂପ ଧରି ଗୋବିନ୍ଦ ଆଜ୍ଞା ଘେନି ଶିରେ କୋଳି ଧଇଲା ଚକ୍ର ଧରି ଫିଟିଲା ପାଦର ସାଙ୍କୁଳି ବାଟ କଢ଼ାଇଲା ବିଜୁଳି କୋଳରେ ଦେଖି ନାରାୟଣ କବାଟ ଫିଟିଲା ତକ୍ଷଣ ନିଦ୍ରାରେ ମୋହିତ ସକଳ ବୃଷ୍ଟି କରନ୍ତି ମେଘମାଳ କିନ୍ତିବା ଦେଖି ଜଗନ୍ନାଥ ପଣାରେ ଢାଙ୍କିଲେ ଅନନ୍ତ ଘେନିଣ ଜାନ୍ତେ ଭଗବାନ ଆଗେ ଉଗାଳେ ଉଗ୍ରସେନ ବୋଲୋଇ କାହିଁକିରେ ଚୋର ନିଶାରେ ହୋଇଛୁ ବାହାର କଂସ ପ୍ରତାପ କି ନ ଜାଣୁ ଚିତ୍ତେ କେ ମନ୍ତେ ପରିମାଣୁ ଜୀବନ ଆଜ ହରାଇବୁ କୂଳ ସହିତ ନାଶ ଯିବ ଶୁଣି କମ୍ପାଇ ବସୁଦେବ ବିପତ୍ତି ଦେଲୁ ହେ ଦୈବ କୃଷ୍ଣ ବୋଲିଣ ବିକଳ ଚକ୍ଷୁରୁ ବହେ ଅଶ୍ରୁ ଜଳ ବୋଲୋଇ ଉଗ୍ର ସେ ନ ଚାହିଁ ପୁତ୍ରକୁ ନେଉ ଅଛି ମୁହିଁ ବୋଲୋଇ ଉଗ୍ର ସେ ନ ଖର କାଲି ମାରିବ କଂସାସୁର ଯେତେ ବାଳକ ତୋର ଜାତ ସବୁଙ୍କୁ କରିବ ସେ ହତ ଶୁଣିଆ ରତ ବସୁଦେବ ବିକଳେ ଚିନ୍ତଇ ମାଧବ ପିତାର ଦେଖିଣ ବିକଳ କହନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଆଦି ମୂଳ ଏ କଥା ପ୍ରଘଟନ କର ଆମ୍ଭେ ଯେ ଯିବୁ ଗୋପପୁର ତୁ କି ନ ଜାଣୁ ଉଗ୍ରସେନ ଆମ୍ଭେ ଯେ ପ୍ରଭୁ ଭଗବାନ ଭାରା ଯେ ନ ସହିଲା ମହି ଏହା ଯେ ନିବାରିବି ମୁହି ଶୁଣି କହ ଉଗ୍ରସେନ ଦେଖାଓ ଶଙ୍ଖ ଚକ୍ର ଚିହ୍ନ ନୃତ୍ୟକୁ ତୋ ସେ ଭବଗ୍ରାହୀ ଶଙ୍ଖ ଚକ୍ର ଚିହ୍ନ ଦେଖାଏ ସ୍ତୁତି କରିଣ ଉଗ୍ରସେନ ଚରଣେ କଲା ପ୍ରଣାମ ଶ୍ରୀମୁଖୀ ଆଜ୍ଞା ତାକୁ ଦେଲେ ନୃପତି ହୋଇବୁ ବୋଇଲେ ଉଗ୍ରସେନକୁ ପୁଷ୍ପମାଳି ହରସେ କୃଷ୍ଣ ଦେଲେ ତୋଳି କହୁ ଚଳିଲା ବସୁଦେବ ପଥେ ନ ରହି କଲବ ନଦୀର ତୀରେ ଯାଇ ମିଳି ଦେଖିଲା ଯମୁନା ଉଛୁଳି ଯମର ଭଗିନୀ ଯୁକତ ଗଭୀର କେ କରିବ ଅନ୍ତ ବହି ଅତି ପରଖର ଫେନରେ ଦିଶେ ଭୟଙ୍କର ନଦୀରେ ପଶିଲା ବହନ କାତରେ ଅତି ଭୀତ ମନ ନାସାରେ ପସନ୍ଥିଣ ପାଣି ଶିରେ ବସାଇ ଚକ୍ର ପାଣି ବୁଢ଼ିଣ ଜାନ୍ତି ବସୁଦେବ ହୃଦୟ ଚିନ୍ତଇ ପଦ୍ମନାଭ ହରିଙ୍କି ଦେଖି ଭୟ କଲା ବାଲି ବନ୍ଧରେ ବାଟ ଦେଲା ଚଳିଲା ନଦୀ ପାର ହୋଇ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ହୃଦୟରେ ଲଗାଇ ମିଳିଲା ଯାଇ ଗୋପପୁରେ ତକ୍ଷଣି ନନ୍ଦର ମନ୍ଦିରେ ନିଦ୍ରା ମୋହିତ ସର୍ବଜନ ଭୟ ଚାହଁ ଛନ ଛନ ଅମ୍ବିକା ହୋଇଛନ୍ତି ଜାତ ଜଗତ ନିଦ୍ରାରେ ମୋହିତ ଯଶୋଦା କୋଳି କୃଷ୍ଣ ଥୋଇ କନ୍ୟା ଆଣିଲା ପାଲଟାଇ ମିଳିଲା ଦେବକୀ ନିକଟ ତକ୍ଷଣି ପଡ଼ିଲା କବାଟ ଲାଗିଲା ଚରଣେ ସାଙ୍କୁଳି ଦୁହିତା ଛାଡ଼ିଲା ବବାଳି ହରି ଚରିତ ସୁଧା ପାଣି ଶୁଣି ନିର୍ମଳ ହୁଅ ପ୍ରାଣୀ କୃଷ୍ଣର ଜନ୍ମର ସସାର ଶୁଣି ସଂସାର ହୁଅ ପାର ପରୀକ୍ଷିତକୁ କହେ ମୁନି ଗୀତ ମୁଁ ବିରଚିଲି ଆଣି ପୁରାଣ ରସ ଭାଗବତ କହି ବିପ୍ର ଜଗନ୍ନାଥ ଇତି ଶ୍ରୀମଦ୍ ଭାଗବତେ ମହାପୁରାଣେ ପରମହଂସ୍ୟା ସଂହିତାୟାଂ
वैयासिक्यं दशम स्कंधे श्रीकृष्ण जन्म वर्णने नाम चतुर्थ अध्यायः।